Good morning to one and all. Today we have to continue the next part of this particular classical methods of the analysis. In that, first of all, we talk about the redox system and the redox titration. Now we have to continue with the complex geometric titration. Just I am sharing the screen. Okay, it is visible? Yes, sir. Okay, see, in the redox titration, we have seen the definition of the redox titration. Now we have to talk about the what is the complex geometric titration. Of course, abhi complex geometric titration kya hoga ki aisa titration jisme complex form hota hoga. Redox titration matlab kya aisa titration jisme redox reaction hoti hai. Matlab kya there is a transfer of the electron. अब यहाँ पे कॉम्प्लेक्स फॉर्म होना चाहिए. द कॉम्प्लेक्स ज्योमेट्रिक टाइट्रेशन इज दैट टाइट्रेशन इन विच ए सॉल्युबल अनडिसोसिएटेड स्टोइकोमेट्रिक कॉम्प्लेक्स इज फॉर्म ड्यूरिंग द एडिशन ऑफ द टाइट्रेशन टू द सैंपल सॉल्यूशन. ये सिंपल डेफिनेशन है. अभी इसमें के जो इंपॉर्टेंट टर्म जो है, अभी कॉम्प्लेक्स ज्योमेट्रिक टाइट्रेशन को कॉम्प्लेक्सेशन रिएक्शन भी कहते हैं. अभी कॉम्प्लेक्सेशन मतलब क्या? कॉम्प्लेक्स फॉर्म होना. द रिएक्शन इन विच द कॉम्प्लेक्सेटिंग फॉर्म इज कॉल्ड एज अ कॉम्प्लेक्सेशन रिएक्शन. नाउ व्हाट इज अ कॉम्प्लेक्स आयन? अभी कॉम्प्लेक्स आयन क्या होता है? It is nothing but an entity in which a metal atom or ion is coordinately bonded to one or more electron donating groups. Last time SY में वगैरह आपने एक complex prepare किया होगा, ऐसे में paper 3 में वगैरह किया होगा. तो उसमें complex मतलब क्या है कि एक central metal atom होता है और उसके बाजू में उसके साइड से मतलब metal की जितनी capacity रहती है उसके हिसाब से उसके बाजू में क्या रहते हैं? ligands रहते हैं. ligands और से you can say the electron donating groups are present over there. Okay, ligands are nothing but a molecular ion which donates at least one lone pair of electron to the suitable acceptor. Okay, now what is a ligand? Ligand is nothing but a molecular ion which donate at least one lone pair of the electron to the suitable acceptor. That nothing but the metal atom or say ion forming the coordinate bond. Abhi coordinate bond matlab kya hai? Coordinate bond is such a bond which is formed by sharing the lone pair of electron or say pair of electron. Wahan pe lone pair aana bahut zaruri hai. Then stability constant, the equilibrium constant obtained using the law of mass action, जिसे लोमा भी कहते हैं, during the formation of the complex from metal and ligand is called as the stability constant of the complex. It is a measure of strength of coordinate bond form. It indicates the extent to which a particular complexation reaction can proceed. अब instability क्या है? It is a reciprocal of the stability constant. Smaller the value of instability constant, lesser the tendency of complex to break and higher is the stability. ये सब टर्म्स है जो बेसिक है, आपको पता रहना चाहिए. ओके, नाउ कंस्ट्रक्शन ऑफ द टाइट्रेशन कर्व. अभी एक एग्जांपल दे आपको यहाँ पे. कंसीडर द इक्विलिब्रियम बिटवीन द मेटल आयन एम हुज कोऑर्डिनेशन नंबर सी एन इज नथिंग बट अ कोऑर्डिनेशन नंबर 4 एंड अ क्वाड्रीडेंटेड लिगैंड. अभी क्वाड्रीडेंटेड लिगैंड मतलब क्या? कि देयर विल बी द फोर साइड्स ऑफ द अटैचमेंट. लिगेंड क्या करेगा? चार लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा. एम प्लस एल गिव्स यू द एमएल हुज के दैट इज अ स्टेबिलिटी कांस्टेंट इज नथिंग बट द कंसंट्रेशन ऑफ एमएल डिवाइडेड बाय कंसंट्रेशन ऑफ एम इनटू कंसंट्रेशन ऑफ एल. सिमिलरली एम प्लस 2b इज इक्वल टू एम बी 2 वेयर बी इज अ बाइडेंटेड लिगेंड.
therefore the formation constant can be written as k1 is equal to mb upon concentration of m into b. अभी ये जो है that will proceeds. अभी ये कैसी होंगी reaction? Remember this. पहली जो स्टेप है यहां पे जो है यू कैन राइट हियर देखो ये पहले स्टेप है. पहले स्टेप में क्या होगा एक मेटल एटम प्लस बी दैट विल यूज एम बी and whose formation constant will be the k1 concentration of mb divided by concentration of m into concentration of b. abhi second step mein kya hoga mb ke sath dusra metal atom aayega right then uska jo formation constant hai wo kaise rahega concentration of mb 2 divided by concentration of mb into b. therefore ओवरऑल फॉर्मेशन कॉन्स्टेंट. अभी ओवरऑल फॉर्मेशन कॉन्स्टेंट आपको लिखना है तो ओवरऑल फॉर्मेशन कॉन्स्टेंट कैसे आएगा दैट विल नथिंग बट सम दैट इज अ प्रोडक्ट ऑफ दिस टू के वन एंड के टू. अभी के वन एंड के टू का प्रोडक्ट लेंगे तो आपको मल्टीप्लाई करना होगा. कैसे मल्टीप्लाई करेंगे अभी के वन के टू एम बी सी आर. अभी यहाँ पे एम बी है यहाँ पे एम बी है एम बी एम बी क्या होंगे गेट कैंसल बचेगा क्या एम बी टू डिवाइडेड बाय एम इनटू बी स्क्वायर. ओके ओवरऑल के ओवरऑल फॉर्मेशन कांस्टेंट इज नथिंग बट दोनों का प्रोडक्ट लेना है. प्रोडक्ट लेते समय क्या यहाँ पे एम बी है यहाँ पे एम बी है वो कैंसल हो जाएंगे बचेगा क्या एम बी टू डिवाइडेड बाय एम इंटू बी स्क्वायर. ओके नोट सिंपल कॉम्प्लेक्स विथ मेटल लिगैंड इज एम एल which is equal to 1s2 at 298 Kelvin formation constant is near about 10 raised to 20. Now here we have to consider the titration of 10 cm cube of the 0.01 molar calcium solution buffered at pH 10 with 0.01 molar EDTA. अब यहाँ पे reaction दिया EDTA को Y से represent किया यहाँ पे बेटा Y raised to Y. अब ये EDTA जो है वो multidentate ligand है और उसे आप कह सकते हैं hexadentate ligand. अभी calcium 2 plus plus Y 4 minus is equal to calcium Y 2 minus. Step 1 start of titration. अभी जैसे कि titration start हुआ फिर से वही है calcium का concentration कितना है 0.01 है तो उसका PCA निकालना पड़ेगा. PCA log minus log to the base 10 concentration of calcium 2 plus. तो PCA कितना आया 2 आया. After the addition of the 1 cm cube of titrant. अभी 1 cm cube अगर titrant add करेंगे तो calcium का concentration क्या रहने वाला है तो 9 into 0.01 divided by 11 which is equal to 0.0082 molar. ये समझ में आ रहा है कैसे निकालते हम N1 V1 is equal to N2 V2 का formula use करते यहाँ पे. अभी calcium का volume कितना बचने वाला है 10 cm cube लिया था बराबर है मगर 1 ml अगर titrant मतलब EDT add किया तो बचने वाला कितना है 9 cm cube. 9 into 0.01 total volume 11 तो उससे आपको concentration मिलेगा उसका आप जब log देखेंगे तो उसका PCA that becomes equal to 2.09. 1 cm cube डालने के बाद PCA उसका क्या हुआ बढ़ गया. At equivalence point. अब equivalence point मतलब क्या कि 10 ml calcium है तो 10 ml EDTA चाहिए बराबर है तो 10 into 10 into 0.01 divided by 20 that is 0.005 molar. तो इसके लिए अगर आप देखेंगे here you can see the calcium that calcium Y2 minus complex is there. KMY है यहाँ पे में then okay.
The value of this constant is provided to you. That is nothing but 1.8 into 10 raised to 10. But calcium 2 plus is equal to Ci, that is the concentration of the ligand. That calcium Y2 minus this Y should be the capital, okay, is equal to 10 into 0.001 divided by 20, that is 0.05. Now, this is that things are, we have to correlate. Now, correlate, how will we do it? So, here the KMY value is known. Now, here calcium ka concentration is known. Ca2 plus pata chala. Abhi Ca2 plus kitna rahega, uska cancer aapko nikalna hai. Abhi yaha kya bataya hai ki Ca2 plus becomes equal to the concentration of the ligand. Cy bolo ya y raised to 4, usko chalega. There is no issue. Matlab Cy you can put, or say you can put instead of that y4 minus, concentration of y4 minus also aap dal sakte hai. Aise mein isko concentration of y bhi kahenge, or you can say here like this. उसको आप ये y4 माइनस भी कह सकते हैं. तो अभी कैल्शियम का और उसका कंसंट्रेशन सेम है, तो यहां पे कैल्शियम स्क्वायर हो गया. तो कैल्शियम 2 प्लस का कंसंट्रेशन निकालना है. देखो अभी क्या है, इक्विवेलेंस पॉइंट जब आएगा तब सब कैल्शियम क्या करेंगे, कॉम्प्लेक्स फॉर्म करेंगे. तो अभी हमको कैल्शियम 2 प्लस का अगर कंसंट्रेशन निकालना होगा तो हमें पहले कंपेयर करना पड़ेगा. जितने कैल्शियम है उतने ही क्या रहेंगे, लिगैंड रहेंगे, बराबर है. तो यहां पे वही कंपेयर किया, अभी कैल्शियम 2 प्लस का कंसंट्रेशन निकाल रहे हैं. ये 1.8 को इधर शिफ्ट करेंगे, कैल्शियम 2 प्लस का कंसंट्रेशन आपका आने वाला है 5.2 7 into 10 raised to minus 7. इसका पीसीए निकालेंगे, इट इज अ 6.28 आफ्टर द इक्विवेलेंस पॉइंट. अभी ये एट द इक्विवेलेंस पॉइंट हुआ. अभी आफ्टर द इक्विवेलेंस पॉइंट अभी आप निकालेंगे तो 11 cm क्यूब ऑफ द 0.01 मोलर एडीडी है, तो आपका 1 cm एक्स्ट्रा हो जाएगा. तो इधर आप लिगैंड का कंसंट्रेशन निकालेंगे, यहां पे y4 माइनस ले लो या cy ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं. 1 into 0.01 डिवाइडेड बाय 21, दैट बिकम्स इक्वल टू 4.76 into 10 raised to minus 4 मोलर. अभी यहां पे जो कंसंट्रेशन आने वाला है किसका आया, ये सिर्फ लिगैंड का आया, और ये किसका है, कॉम्प्लेक्स का है. फिर से फार्मूला लेना है हमें किसका, kmy का, समझे, क्योंकि अभी रिएक्शन क्या हो चुकी है, कंप्लीट हो चुकी है, तो बार-बार हमें ये इक्वेशन यूज करना है. तो Ca2+ का कंसंट्रेशन जैसे इक्विवेलेंस पॉइंट के लिए निकाले वैसा ही निकालना है. यहां पे हम, हमें ये kmy पता है, इसकी वैल्यू आप पुट अप करेंगे, Cy ये भी इसकी वैल्यू आई है, ये वैल्यू आई है, सिर्फ Ca2+ की वैल्यू नहीं है, तो आप पुट अप करेंगे यहां पे. एसन में अभी इक्विवेलेंस पॉइंट था इसलिए वहां पे दोनों भी वैल्यू सेम थे, इसलिए हमने कैल्शियम का क्या किए थे, स्क्वायर किए थे, यहां पे नहीं कर सकते. एसन में तो ये कैल्शियम 2 प्लस का कंसंट्रेशन आएगा तो पीसीए कितना है, 9.25. ऐसे में अभी इसका आप टाइट्रेशन को अगर प्लॉट करेंगे तो यू विल गेट अ कर्व लाइक दिस. पहले जो आपने देखा होगा जो पीसीए की वैल्यू जो है आज में, तो क्या हो रहा था, एक ग्रेजुअली इंक्रीज हो रहा था. जैसे इक्विवेलेंस पॉइंट आया वहां पे शार्प इंक्रीज हुआ, सडन इंक्रीज हुआ, रैपिड इंक्रीज हुआ, ओके, देन अगेन इट विल गोस ऑन नॉर्मल, मतलब वो कांस्टेंट होता जाएगा. ये टाइट्रेशन कर्व फॉर द कॉम्प्लेक्स क्रोमेटिक टाइट्रेशन है, 0.01 मोलर Ca2+ विद द 0.01 मोलर EDTA. अभी यूज ऑफ EDTA एज अ टाइट्रेंट यही क्यों यूज करते हैं ना, मतलब व्हाई इथिलीन डायमाइन इज अ पॉपुलर वन. हम जनरली देखा होगा कि कोई भी कॉम्प्लेक्स क्रोमेटिक टाइट्रेशन होता है तो लैब में हम EDTA ही यूज करते हैं, दूसरा कुछ यूज नहीं करते. इसके पीछे क्या लॉजिक होना चाहिए, मतलब ठीक है में, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में सब्जेक्टिव टाइप में 5 मार्क्स के लिए आता है. EDTA क्यों टाइट्रेंट यूज किया जाता है, ओके, इथिलीन डायमाइन टेट्राएसिटिक एसिड, ये उसका लॉन्ग फॉर्म है. इथिलीन डायमाइन टेट्राएसिटिक एसिड इज अ कॉमनली रेफर्ड एज EDTA. इट इज अ पॉलीडेंटेट लिगैंड, जस्ट मैंने जो पहले ही बताया, व्हिच फॉर्म्स द स्टेबल चिलेट्स विद almost all the metals. As I mean, it is widely used titrant in the complex chromatic titration. It is a tetraprotic, tetraprotic ka matlab kya hai ki usme char
प्रोटॉन से, मतलब चार हाइड्रोजन से, विच कैन बी रिप्लेस, समझा, रिप्रेजेंटेड एज एच फोर वाई, दैट वाई शुड बी द कैपिटल वन. इट इज स्ट्रक्चरली रिप्रेजेंटेड एज, उसका स्ट्रक्चर अब देखेंगे कि ये दिस इज एन स्ट्रक्चर ऑफ द इथिलीन डायमाइन टेट्रा एसिटिक एसिड. ओके ओके, द एसिड फॉर्म्स, द एसिड फॉर्म ऑफ द एडीटी इज स्पेरिंगली सॉल्युबल इन वाटर, हेंस वो स्पेरिंगली सॉल्युबल है, इसलिए डाई सोडियम सॉल्ट ऑफ द एडीटीए इज प्रेफर्ड. क्या लेते हैं, डाई सोडियम सॉल्ट ऑफ द एडीटीए इज प्रेफर्ड. इधर आपको डिटेल उसका फॉर्मूला दिया है, Na2H2Y इनटू ट्वाइस H2O इज यूज इन द कॉम्प्लेक्सोमेटिक टाइट्रेशन. हमारे लैब में जो हम एडीटीए यूज करते हैं वो क्या रहता है, डाइसोडियम सॉल्ट रहता है. एडीटीए टाइट्रेशन आर कैरिड आउट इन बफर्ड सॉल्यूशन, एडीटीए टाइट्रेशन कैरिड आउट इन द बफर्ड सॉल्यूशन in presence of okay. Uska meaning aisa tha, the ADD titration are carried out in buffered solution of the metal ions. Matlab kya buffered solution, matlab kya metal ions ka jo solution lenge sample solution usme buffer solution add karna hai. Ions to be estimated. अभी standardization of ADTA. ADTA को standardize कैसे किया जाता है? ADTA can be standardized by using the standard solution of the zinc solution as follows. Prepare the 10 cm cube of the standard zinc solution in a conical glass and add 10 cm cube of distilled water. Adjust the pH of the solution 10 by using the buffer solution of the pH 10. Add new drops of the erychrome black tea indicator. Okay, tight. Titrate the standard zinc solution with the given solution of ADTA till the color of the solution changes from wine red to blue color. Ye important hai, MCQs mein aayega. The exact concentration of ADTA can be calculated by using volume of ADTA used and the stoichiometry involved in it. This Y should be capital. अभी Mn plus plus Y4 minus, that is nothing but My N minus 4 like that. Okay, here also it is a capital. Here it is also capital. फिर से KMY निकालना है, law of mass action apply करेंगे, mass concentration of the product divided by the concentration of the reactants, then where KMY is equal to absolute stability or say formation constant. उसे क्या कहते हैं, absolute or absolute stability formation constant. Now selectivity of ADT as a titrant, factors or say method used to enhance or increase the selectivity of ADT as a titrant. सबसे पहला है chemical separation or classical separation, pH control or control of acidity, use of masking एजेंट, यूज ऑफ डिमास्किंग एजेंट एंड काइनेटिक मास्किंग. अभी केमिकल सेपरेशन और क्लासिकल सेपरेशन, द सिंपलेस्ट प्रोसीजर टू इंक्रीज सिलेक्टिविटी इज टू सेपरेट द डिजायर्ड स्पेसिस फ्रॉम द अदर कंपोनेंट्स ऑफ द सैंपल. द टेक्निक्स यूज मे बी प्रेसिपिटेशन और क्रोमैटोग्राफी. फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि कैल्शियम है, निकेल है, मैग्नेशियम है, कॉपर है, ओके, कैन बी फर्स्ट प्रेसिपिटेशन, कैन बी फर्स्ट प्रेसिपिटेटेड एज, कैन बी फर्स्ट प्रेसिपिटेटेड एज cobalt of that calcium oxalate, nickel DMG, Mg ammonium phosphate and copper thiocyanide. SCN मतलब क्या, thiocyanide. These precipitate can dissolved in separate suitable solvent and then titrated against the ADTA complexometrically. Okay. अभी क्या है कि अभी एक सैंपल है और सैंपल में ये चारों भी मेटल आयन प्रेजेंट है. अभी चारों भी मेटल आयन जब सॉल्यूशन में प्रेजेंट है, सैंपल सॉल्यूशन में प्रेजेंट है, तो हम क्या करेंगे कि व्हाट वी विल डू, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल प्रेसिपिटेट आउट इट. जैसे कि केमिकल सेपरेशन और क्लासिकल सेपरेशन की बात कर रहे हैं,
जैसे कि अभी यहाँ पे हमें एडीटीए के साथ उसे टाइट्रेट करना है, अभी हमें पता चलना है कि कैल्शियम, मैग्नीशियम, निकेल वगैरह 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 हमें उसमें सैंपल में दिया है, क्योंकि सैंपल जो रहेगा इट कंसिस्ट ऑफ द सेवरल मेटल एटम्स, सेवरल मेटल आयंस। ओके, तो अभी इसमें हम क्या करेंगे, तो हाउ वी कैन सेपरेट आउट दिस थिंग्स, हाउ वी कैन ओवरकम टू दिस, अरे इसको ओवरकम करना होगा, इसको सेपरेट करना होगा, तो पहले क्या करना पड़ेगा, वो मिक्सचर में हमें ये चीजें ट्रांसफर करना पड़ेगी। पहले हम क्या करेंगे, कैल्शियम होगा तो उसको ऑक्सैलिक एसिड ऐड करके उसको पहले ब्लॉक करेंगे कैल्शियम को, बराबर है। उसके बाद में हम क्या करेंगे, अगर कैल्शियम अगर प्रेसिपिटेट आया तो उसको हम फिल्टर ऑफ करेंगे, भी सैंपल को वापस से लेंगे, फिर सैंपल में क्या ऐड करेंगे, हम डीएमजी ऐड करेंगे। अगर उसमें निकेल रहेगा तो क्या होगा, निकेल उसके साथ स्कारलेट रेड कलर का प्रेसिपिटेट फॉर्म करेगा। अभी कैल्शियम ऑक्सैलेट है तो व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट आएगा, जैसे कि निकेल है, निकेल क्या करेगा, डीएमजी के साथ स्कारलेट रेड कलर का कॉम्प्लेक्स फॉर्म करेगा, और कॉम्प्लेक्स फॉर्म होने के बाद हम उसे इजिली सेपरेट आउट करेंगे। फिर बचा हुआ वापस से सैंपल सॉल्यूशन है, उसमें क्या हम करेंगे, अमोनियम फॉस्फेट सॉल्यूशन ऐड करेंगे, फिर अमोनियम फॉस्फेट किसको प्रेफर करता है, मैग्नीशियम को, फिर मैग्नीशियम प्रेसिपिटेट आउट होगा, उसको फिल्टर करेंगे, फिर जो कुछ सॉल्यूशन बचेगा अगर उसमें कॉपर के ट्रेसेस है तो उसको हम कैसे ब्लॉक करेंगे, थायोसाइनाइड से। ये हमारा ऑर्डिनरी क्लासिकल सेपरेशन मेथड है। और जो कुछ भी प्रेसिपिटेट आते हैं उसको हम क्या करेंगे, सुटेबल सॉल्वेंट में डिजोल्व करेंगे, और फिर उसको हम टाइट्रेट करेंगे एडीटीए के साथ, उसके बाद में हमारा क्या होगा, एस्टिमेशन का रीडिंग आएगा। देन पीएच कंट्रोल और कंट्रोल ऑफ एसिडिटी। अभी अभी ये एक मेथड हुआ, क्या हुआ कि हम जिसमें एक एक को ब्लॉक करते लेंगे, बराबर है। दूसरा है पीएच, बाय एडजस्टिंग द पीएच ऑफ द सैंपल सॉल्यूशन कंटेनिंग द सेवरल मेटल कैटायंस, इट इज पॉसिबल टू अलाउ ओनली वन सिंगल स्पेसिस टू रिएक्ट विद द एडीटीए। जैसे कि हम दो पीएच रखेंगे तो एक पर्टिकुलर मेटल एमिडिटी के साथ रिएक्ट होगा, 10 रखेंगे तो अलग मेटल एटम जिसके साथ ये होगा, 5 रखेंगे तो वो जिसको फेवर करने वाला मेटल एटम वहां पे मतलब उससे रिएक्ट होगा। यहाँ पे दिए आपको एग्जांपल, दिस इज बिकॉज कंडीशनल फॉर्मेशन कॉन्स्टेंट फॉर द मेटल एडीटी कॉम्प्लेक्स डिपेंड अपॉन द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस आयंस, मतलब इन शॉर्ट पीएच। एग्जांपल यहाँ पे दिया, कैल्शियम कैन बी डिटरमाइन इन प्रेजेंस ऑफ द मैग्नीशियम एट अ पीएच इज इक्वल टू यूजिंग द मेरोक्साइड इंडिकेटर। अ सॉल्यूशन कंटेनिंग द बिस्मथ एंड लेड आयंस इज फर्स्ट टाइट्रेटेड फॉर द बिस्मथ आयंस एट पीएच इज इक्वल टू यूजिंग द जेनॉल ऑरेंज, दैट इज एन इंडिकेटर। ओके, जेनॉल ऑरेंज इंडिकेटर, एंड देन हेक्सामाइन इज एडेड व्हेन पीएच इज रेज्ड टू द 5 to 6 एंड पीबी टू प्लस आयंस आर टाइट्रेटेड। देन द यूज ऑफ मास्किंग एजेंट, अभी मास्क करना डिमास्क करना वैसे ही है, सेम थिंग इज देयर। मास्किंग इज अ प्रोसेस इन विच द सब्सटेंस इज प्रिवेंटेड इन अ पर्टिकुलर रिएक्शन विदाउट बीइंग रिमूव्ड फ्रॉम द रिएक्शन सिस्टम। मतलब जैसे कि हमने पहले केस में क्या किया था, ऑर्डिनरी और क्लासिकल में, कि एक एक आइटम को प्रेसिपिटेट किया, जैसे कि कैल्शियम को पहले प्रेसिपिटेट आउट किया, उसको फिल्टर अप किया और बाजू में किया, तो ऐसा ना करते हुए भी हम उसको सॉल्यूशन में रखेंगे मगर वहां पे मास्क करके रख सकते हैं। और डीमास्किंग, इसके अपोजिट जो है वो डीमास्किंग है। डीमास्किंग इज अ प्रोसेस इन विच ए मास्क सब्सटेंस इज सेट फ्री टू टेक पार्ट इन द रिएक्शन। मतलब मास्किंग के अपोजिट में क्या है, डीमास्किंग है। ओके, इफेक्टिव मास्किंग एजेंट फॉर द हाइड्रेशन इज द साइनाइड आयन। साइनाइड फॉर्म द स्टेबल कॉम्प्लेक्स विद द सीडी टू प्लस, जिंक टू प्लस, एजी टू प्लस, सीओ टू प्लस, कोबाल्ट, निकेल, सिल्वर एंड प्लैटिनम मेटल आयन। सीएन विल नॉट फॉर्म स्टेबल कॉम्प्लेक्स विद द अल्कलाइन अर्थ मेटल, जैसे कि एमएन है, पीबी है, हेंस सीए टू प्लस, एमजी टू प्लस, पीबी टू प्लस एंड एमएन टू प्लस कैन बी टाइट्रेटेड विद एडीटीए सॉल्यूशन इन प्रेजेंस ऑफ दिस मेंशन आयंस बाय मास्किंग विद द साइनाइड आयंस। अभी साइनाइड आयन से क्या किया, मास्क किए। उसके बाद यूज ऑफ डीमास्किंग एजेंट, इट इज पॉसिबल टू डीमास्क ए मेटल लाइक आयन व्हिच हैज बीन प्रीवियसली मास्क्ड टू mask so that it can be titrated with EDTA. There are two methods, the to effectively form a new complex or other ionized compound which is more stable than the mask species. Example, cyanide complex of the metal ions can be demasked by addition of the formaldehyde. Formaldehyde plus एसिडिक एसिड सॉल्यूशन और क्लोरर हाइड्रेट, ये ऐड करेंगे तो उसको आप ब्रेक कर सकते हैं। सिमिलरली अनदर एक एग्जांपल आपको दिया है, साइन के लिए भेज प्रोसेस अपने को, उसके ये भी है ना ओरिजिनल वगैरह, उसकी प्रोसेसिंग वगैरह फी कलेक्ट करिए।
मैंने तो साइन के लिए भेजा. Similarly for this CD2 plus, you can see drastically change that pH of the solution. Drastically changing the pH of the solution. Demasking can be done by changing the pH of the sample solution. Okay. अभी यहाँ पे example दिया है. Again, this is a कि calcium अगर आपका है in presence of the magnesium, then pH is adjusted first of all to the 2 to the mask Mg as a MgOH precipitate. Then if the pH is lowered. Then if the pH is lowered 9 after estimation, when MgOH twice PPT dissolved and Mg2 plus can be titrated against the PDT. अगर आप high pH रखेंगे तो only calcium उसमें रहेगा. Calcium को आप PDT के साथ titrate करेंगे. बाद में उसको lower करेंगे pH को तो आप क्या कर सकते हैं? Mg को titrate कर सकते हैं. Then kinetic masking and kinetic inertness, the slow reacting ability of the some metal ions is made use of in this case. Example, solution containing both Cr3 plus and Fe3 plus ions can be titrated for Fe3 plus ions only with the EDTA because of the Cr3 plus ions forms a complex very slowly with the EDTA. This is a kinetic masking or a kinetic inertness. These are the selected, मतलब कैसे select करेंगे EDTA को, हम क्यों select करते हैं, तो उसके parameters से और से methods से by which the selectivity of that particular EDTA is depend. ऐसे में like the method or से factor used to enhance or increase the selectivity of the EDTA as a titrant, पांच है, ये पांच parameter यहाँ पे explain किए हैं. Okay. Thank you. We'll stop here.